दोस्तों एलसीएफ किड एक्सपेक्टोरेंट सिरप ल्यूपिन कंपनी की तरह प्रमोट किया जाता है और बच्चों को दी जाने वाली ये खांसी की दवाई है। इसमें एम्ब्रोक्सिल, ट्रिबोटेलिन, मेंथॉल, गुआफेंसिन नाम की दवाइयों को ऐड किया गया है। 60 ml पैक की एमआरपी है 62 रुपये 45 पैसे। अगर बच्चे को बलगम वाली खांसी है जिसकी वजह से गले में खराश है, गले में दर्द है, श्वास नलिका बंद है, नाक बंद है, गला बंद है, इन सारी समस्याओं से बचाने के लिए अक्सर इस दवाई को डॉक्टर प्रेस्क्राइब करते हैं, जिसके बहुत अच्छे रिजल्ट देखने के लिए मिलते हैं। दवाई की और बेहतर जानकारी के लिए और इस सिरप की खुराक के बारे में जानकारी लेने के लिए डॉक्टर से जरूर संपर्क करें।